हाँ जी ठीक हो रहा। हरिओम नमः शिवाय। हेलो दोस्तों, सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर फिर से एक बार। तो आज की वीडियो के बारे में आपको बता दें, हम जा रहे हैं आज सचला से ऊपर है एक कुल्लू टॉप, वहाँ पर जा रहे हैं क्योंकि लिंगड़ी भी लानी है मैंने और वहाँ पर टॉप भी देखना है और हाइट में जाएंगे आज। पूरा जो ब्लॉग है ये ट्रैकिंग का ही होगा। और लिंगड़ी जो कि हमारे यहाँ की बोल सकते हैं ट्रेडिशनल फूड में आता है और सब्जी भी उसकी बनती है बहुत ही अच्छी और अचार बनता है सबसे अच्छा। तो बहुत सारी उसमें अच्छी बातें भी होती है, मतलब शरीर के लिए भी अच्छा होता है। तो साथ में हम टॉप पे जाएंगे आज, वहाँ पर जाएंगे और पूरी वीडियो बहुत ही आनंद आया। पर आज एक दिन का स्टे हम बीच में करेंगे, उसके बाद अगले सुबह निकलेंगे हम टॉप के लिए। फिर जब आती बार हम लिंगड़ी उठाएंगे। तो लिंगड़ी का भी अचार घर में बोला भाई जरूर लाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं विष्णु भगवान जी का मंदिर है सजला में। तो यहीं से हम सजला वाटरफॉल के लिए भी जाते हैं, पर हम वाटरफॉल नहीं जाएंगे, हम वहाँ से लेंगे राइट और हम चढ़ेंगे पहाड़ की तरफ को। तो जब आप सजला की तरफ निकलते हैं तो कुछ इस प्रकार का व्यू रहता है। और मेरे साथ है हमारे ससुर जी और साथ में हमारे ताऊ जी। तो अभी चलते हैं उनके साथ। और देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे जो धागों से बने हुए बहुत सी चीज़ें हैं, छल्ले वगैरह हो गए, टोपी वगैरह, मफलर वगैरह। तो जब भी आप सजला वाटरफॉल के लिए जाते हैं तो यहाँ से आप ले सकते हैं सामान। तो अभी देख सकते हैं जो कि ऊपर को जा रहा रास्ता, यहाँ से जाएंगे हम टॉप के लिए और नीचे वाला रास्ता जो है वो है सजला वाटरफॉल के लिए। तो अभी हम सारे साथ में चल पड़े हैं, पर हमारे साथ एक और हमारे महाशय हमारे साथ जुड़ते हैं। कुछ देर के लिए जुड़ते हैं, फिर उसके बाद गायब हो जाते हैं, पता नहीं कहाँ जाते हैं। तो बाकी हम चल पड़े हैं आगे की तरफ को। तो ये है वो टॉप, ऊपर देखते हैं बहुत ही सुंदर टॉप। हम इस बर्फ के पास तो नहीं जाएंगे, पर इसके सामने ही है लगता पहाड़ है एक, वहाँ से देखेंगे आगे का व्यू। क्योंकि भाई यहाँ तो बर्फ है, यहाँ तो जाना बहुत मुश्किल है। तो जैसे ही हम ट्रैक स्टार्ट हुआ तो यहाँ पर देखते ग्रीनरी ही ग्रीनरी और फूल भांति भांति के। तो मैं बहुत टाइम से मैं ट्रैक मैंने किया ही नहीं था, तो ये मेरा मतलब बहुत टाइम बाद कर रहा हूँ। तो बहुत ही ग्रीनरी अच्छी है और जगह बहुत ही सुंदर है और शांत बहुत है। तो कुछ इस प्रकार का व्यू है जंगल में जब हम जा रहे थे। ये तो शुरुआत ही है, इसके बाद बहुत चीज़ें होती है, भालू की आवाज़ें भी सुनाई देती है, पर बहुत दूर था हमारे से, आवाज़ ही सुनाई दे रही थी। कोई ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, पर हाँ भालू का डर है। हम जा रहे हैं 3-3 यहाँ पर, क्योंकि हमारे जो ससुर जी है उनको पूरा पूरा पता है यहाँ से रास्ता वगैरह ये वो। तो तब कोई डर वर नहीं है। पर जाते जाते पानी पी लेते हैं, क्योंकि पानी तो बहुत मिलेगा यहाँ से, नाला वगैरह ये वो, पर ये जो पानी है तो भाई स्पेशली बनाया गया है, तो इसको पी सकते हैं। तो नाले का पानी में वैसे तो पी सकते हैं, पर फिर भी भाई फिल्टर वाटर ज़्यादा सही रहता है, मतलब ज़ायरो वाटर। तो ये है नाला, जो कि पहला नाला मिलता है। ऐसे तो छोटे मोटे बहुत नाले मिलते हैं, पर ये जो बड़े बड़े नाले हैं 2-3 यहाँ पर जाते समय, वो बहुत ही भयानक है। क्योंकि ये जब भी आते हैं तो उनका रौद्र रूप बहुत ही तगड़ा होता है। तो अभी देख सकते हैं हम चल पड़े आगे की तरफ को। तो अब रास्ता गायब होता जा रहा है, क्योंकि घास बहुत लंबी लंबी है जिस कारण, और नीचे नमी भी बहुत ज़्यादा है। तो ये जंगल है, यहाँ पर एकदम से मौसम बदल जाता है। तो मैं जा रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप भी चले जाएं। जब तक आपके साथ कोई अच्छा गाइड और जानने वाले रास्ता वाले कोई हो ना, तब तक जंगलों में घुसे ना। तो अभी पहुंच चुके हैं हम उस नाले में जहां पर दूसरी साइड को है, वहां से बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है, वो चढ़नी है। पर इस नाले को देखिए जरा एक बार, यहाँ पर कितने कितने बड़े बड़े पेड़, उनके तने पूरे पूरे आ चुके हैं। तो सोच ही सकते हैं जब ये नाला आता होगा, तो जब इतने बड़े बड़े पेड़ों को ला सकता है, तो इंसान तो बहुत ही छोटी चीज़ है। चल चल।
तो अभी हमने करना भाई ये नाला पार। वैसे तो पानी कम है पर ठंडा पानी है और बहाव तेज़ है। अब जाते जाते हम गीला नहीं होना चाहते और कोई दुर्घटना ना हो, तो थोड़ा डर रहता है। तो ठंडा पानी है, बीमार भी हो सकते हैं, इसीलिए थोड़ा बच के चले क्योंकि सामान डाले हुए हैं, अगर वो गीले हो गए तो दिक्कत आएगी। तो कुछ इस प्रकार से अब हमारे ताऊजी की बारी है, किस तरह से वो इस नाले को पार करते हैं। तो ऐसा तो कोई डर है नहीं इस नाले को पार करने में, पर जो ये लकड़ी है इसमें दरअसल शैवाल जम चुका है, तो जिस कारण ये थोड़ी फिसलन भरी हो चुकी है, थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा। तो बैलेंस बनाने का कार्य है इसमें और कुछ नहीं, क्योंकि अगर ज़्यादा इसमें पैर गीले हो गए या कुछ हो गया तो दिक्कत आएगी। तो जाते जाते जंगलों में आपको पता ही है क्या चीज़ स्वागत करती है, वो है बिच्छू गुट्टी, बिच्छू भुट्टी। हम बोलते हैं इसको हाण लोकल लैंग्वेज में। तो भाई इसका जो स्वाद है वो तो बहुत ही तगड़ा होता है, अगर लग गई तो 10 से 1 मिनट तो ऐसी खारिश होती है मानो क्या ही हो गया हो। तो आते समय हमें लिंगड़ी भी उठानी है, तो भाई लिंगड़ी के लिए भी वीडियो को अंत तक देखें। तो यहाँ पर जब हम रुके तो यहाँ पर भालू की आवाज़ आ रही थी। अब पता नहीं, मतलब पहले मैंने बोला कोई और होगा, फिर मेरे जो ससुर जी उन्होंने कहा कि नहीं, यहाँ पर कोई और नहीं, यहाँ भालू ही है, ये जगह ही भालू की है। भालू हो गए, बर्फीले तेंदुए हो गए, तो उन्हीं की ये जगह है। तो ये है लिंगड़ी। अब भाई हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे कुछ पता नहीं, कई जगह लिंगड़ बोलते हैं, कई जगह लिंगड़ी बोलते हैं, हम तो लिंगड़ी बोलते हैं। तो ये हम आती बार लाएंगे। अब जाती बार पे बोझ कौन उठाए, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, रास्ते में ही बहुत ज़्यादा भर भर के है ये। तो आती बार इसको ज़रूर इकट्ठा करेंगे। फिलहाल हमको जाना है यहाँ। तो अभी हम पहुँच चुके हैं, इसको आप बोल सकते हैं बेस कैंप। यहाँ से हमारा कल ट्रैक स्टार्ट होगा। तो अभी भी ट्रैक ही था वो, पर इसके ऊपर ज़्यादा ही घना जंगल है, बहुत ज़्यादा। और ये जो सामने आप देख रहे हैं बाउंड्री के पार एक छोटा सा घर, यहाँ पर आज हम स्टे करेंगे। और यहाँ पर कुछ और भी घर है और ऊपर से वो टॉप भी दिख रहा है यहाँ से। तो अभी हम आज के दिन हम यहीं स्टे करेंगे, यहीं पर रुकेंगे। फिर कल सुबह यहाँ से निकलेंगे ऊपर की तरफ, कुलड़ी टॉप की तरफ। ओहो और तो ये है वो जगह जहाँ पर आज हम स्टे करने वाले हैं। बहुत ही सुंदर जगह है और यहाँ के सबसे ज़्यादा चीज़ है सुंदर व्यू। तो आगे बिल्कुल खाली है, कोई घर नहीं, कोई ट्रैफिक नहीं, कोई भीड़ नहीं, कोई भीड़ाका नहीं, बिल्कुल शांत है और प्रकृति के बहुत ही क्लोज है। और यहाँ पर आज स्टे करने वाले बहुत ही अच्छा लग रहा है यार। फिलहाल जो हमारे ताऊजी है, जिनका ये प्रॉपर्टी है पूरी, तो उनकी प्रॉपर्टी है सारी ये, और उनका ये घर है छोटा सा, छोटा नहीं बड़ा है ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि 2 फ्लोर है, एक नीचे एक ऊपर। तो अभी उन्होंने चाबी दी हमारे को क्योंकि क्लोज रिलेटिव है। तो ताऊजी कच्चे हो चुके हैं भाई। तो पैर देखते भाई नीचे कितनी छाप पड़ रही है, क्योंकि यहाँ पर ओस बहुत ज़्यादा थी जिस कारण हमारे पैर गीले हो चुके हैं। पर अंदर का जो भाई चीज़ है बहुत मस्त है, क्योंकि यहाँ पर सफाई करने को है, सफाई नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ आते बहुत कम है। हाँ जी बिसी गोरा अच्छा जी अच्छा जी अच्छा ओके फासा ओके Adozze? Dimmi che c'è che che c'è? अच्छा guarda è scritto calvele अच्छा अच्छा टमाटर ला दूँ से अच्छा अच्छा चलो कुछ तो मेरे को ऑर्डर आया है यहाँ पर लकड़ी काटने का। तो भाई अब तीनों हैं तो टीम वर्क करना पड़ेगा, किसी को सफाई करनी पड़ेगी, किसी को लकड़ी काटनी पड़ेगी, किसी को खाने का अरेंजमेंट करना होगा। तो मैंने जल्दी जल्दी लकड़ी वगैरह काटी, छोटपुरी यहाँ पर थी, बाकी तो गीली ही थी, पर इससे हमारा काम आज के रात चल जाएगा। तो 1 क्रेट लगभग मैंने लकड़ी इकट्ठा कर ली और अब चलते अंदर। तो रात में फ्लोरिंग एंजॉय करने के बाद सुबह हो चुकी, सुबह के इस वक्त 5:30 हो चुके हैं और
बाहर का व्यू कुछ अलग ही है भाई, बहुत ही आनंद है और शांत बहुत ज़्यादा है। मौसम साफ़ है आज के दिन, तो शाम को बारिश बताई हुई है पर देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। फिलहाल तो अभी तो मौसम बिल्कुल ओके है और धूप लगने ही वाली है, तो मौसम कुछ इस प्रकार का है। लियो जो अरे तुम अंदर आ जाए, भालू आएंगे बाहर तो भालू खा जाएंगे इधर पे यार। तो रात भर हमारे सहपाठी कुत्तू है, कुकुर लियो, तो इन्होंने भी बहुत अच्छा साथ निभाया, पूरे एक्टिव थे पूरी रात भर, नींद में मज़े कर रहे थे। तो अब हो चुकी है पूरी पूरी सुबह, बोलने का मतलब धूप लग चुकी है और सामने हमारे को गाँव कुछ एक दिख रहे हैं यहाँ से। तो जब हम ऊपर चढ़ेंगे तब तो ये दिखेंगे भी नहीं क्योंकि बहुत टॉप है यार। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर आगे का वेदर कुछ इस प्रकार के, और तेल पा पर तेल तेल पात पर ली वे हरिओम नमः शिवाय। तो अब हमने खाना वगैरह खा लिया है और पेट बिल्कुल भूख है क्योंकि चढ़ाई बहुत ज़्यादा है, तो खाना थोड़ा एक्स्ट्रा खाना पड़ेगा। तो अब पूरी तरह से सुबह खुल चुकी है और सामने का व्यू कुछ इस प्रकार से है। तो अब यहाँ से निकलने का समय हो चुका है, अगर वक्त रहते निकलेंगे तो वक्त रहते हम नीचे को भी आएंगे क्योंकि शाम को मौसम खराब बताया हुआ है। तो खाना वगैरह लपेट के हम चल पड़े हैं अब ऊपर की तरफ, और लियो बिल्कुल तैयार है, खारिश कर रहा है यार। तो अभी भाई ट्रैक बहुत लंबा है दोस्त, तो चलो चलते हैं आगे की तरफ को और आगे का व्यू आपको दिखाते हैं जो कि बहुत ही सुंदर है ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि साफ मौसम है और रात को थोड़ी पूरी बारिश हुई थी। और ये है व्यू जाते इसमें, भाई क्या व्यू दिख रहा है, देख सकते हैं ग्रीनरी ही ग्रीनरी, हरियाली हरियाली ही हरियाली। प्रकृति पेड़ों को घास को बहुत ही अच्छे तरीके से संभालती है जितना हम घर में नहीं संभाल पाते। तो कुछ इस प्रकार का व्यू है, अभी तो सीधा दिख रहा है भाई, कुछ देर बाद चढ़ाई स्टार्ट होगी। तो अच्छे व्यू हमेशा अच्छी चढ़ाई के बाद ही दिखते हैं, प्लेन में तो कुछ अच्छा दिखता नहीं। तो ये वगैरह होते कुछ है कि यहाँ पर शॉन वगैरह बहुत सारे, यहाँ पर 4-5 ऐसे मकान छोटे मोटे जो कि अस्थाई शिविर बोल सकते हैं इनको। ये तो स्थाई है पर जो जब इंसान आता है तो अस्थाई होता है क्योंकि कुछ दिनों के लिए आते हैं, यहाँ से निकलते हैं फिर आगे की तरफ। तो सामने आप देख रहे हैं बनाड़ी ठाकर का मंदिर, बहुत ही सुंदर, क्योंकि ये इस जगह को बनाड़ बोलते हैं। तो यहाँ पर प्रभु जी विराजमान है रानी ठाकर, तो इन्हीं का सब कुछ है। तो बाकी देख सकते हैं अब हम पहुंच चुके हैं, लगभग थोड़ा ही रहा हमारे को ऊपर पहुंचने के लिए, पर चढ़ाई इस प्रकार से है और पेड़ कुछ इस प्रकार से है और बहुत ही सुंदर है भाई, मज़ा आ रहा है चलने को। थोड़ा डर भी लग रहा है क्योंकि भाई जो जानवरों का ये इलाका है और इंसान यहाँ पर थोड़ा ऐसा होता है ना, जब भी आपको भालू, ये जो मैं दिखा रहा हूँ ये है वो जो बहुत आवाज़ें करते हैं जंगलों में, आपने सुनी ही होगी, जब जंगल में घुसते हैं तो ये आवाज़ें बहुत ज़्यादा करते हैं। तो कुछ अभी तो ये मरे हुए हैं, मतलब जो खाल है अंदर जो जीव होता है वो तो निकल चुका है यहाँ से, जो खाल है वो वैसी की वैसी ही पेड़ों पे चिपकी रहती है, कुछ इस प्रकार का होता है। हाथ में लिया है मैंने, देख सकते हैं। तो ये है, तो सामने आप देख रहे हैं बहुत ही सुंदर व्यू, हरियाली और बिल्कुल प्लेन एरिया। इसके ऊपर अभी हम एक और टॉप है, वहाँ पहुँचेंगे। फिलहाल ये है गुरुडुग ऐसा बोलते हैं, ऐसा नाम है कुछ, अगर मुझे नाम क्लियर नहीं है तो ये यहाँ पर लाते हैं लोग, कई बार जितने भी गांव वाले नीचे हैं वो लाते हैं यहाँ पर अपने जानवर वगैरह और इनको यहाँ पर देते हैं चराने के लिए, जो कि 1-2 महीने के लिए यहीं रहते हैं जानवर। और जो चराने वाले होते हैं वो चलाते हैं यहाँ पर 1-2 महीने के लिए। और व्यू कुछ इस प्रकार से है भाई, क्या ही व्यू है, बहुत ही सुंदर व्यू।
यहाँ पर तो कुछ आनंद ही आनंद है, क्योंकि पेड़ है तो है, पर जो पीछे बीच वाला इलाका है वो बिल्कुल हरा है। और अब हम आपको मिलेगा यहाँ पर पानी, और यहाँ पर हम पानी पुनी पियेंगे, कुछ देर रेस्ट करेंगे, उसके बाद निकलेंगे ऊपर की तरफ को, क्योंकि अभी टॉप है हमारे को चलने के लिए। तो यहाँ से रानी सुई लेक भी जो दिख रही है। तो अभी पहुंच चुके हम कुल्लड़ी टॉप पे। तो ये है टॉप, और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भेड़े वगैरह हैं, भेड़ों का झुंड है यहाँ पर। तो क्योंकि यहाँ पर जो भेड़ पालक होते हैं वो यहाँ पर भेड़ों को चराते हैं, और क्योंकि ये प्लेन एरिया है और जड़ी बूटी घास वगैरह बहुत ज़्यादा है, जो कि भेड़ों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इंसानों के लिए यहाँ की हवाएं बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि ये जड़ी बूटी से मिली हुई पानी वगैरह इंसानों के जो फेफड़ों के लिए बहुत अच्छा रहता है। इसीलिए हमारे जो भेड़ पालक है वो आपको टॉप में ज़रूर मिलेगा। अगर कोई नहीं मिला तो भेड़ पालक ज़रूर मिलेंगे। तो आजकल बर्फ़ है नहीं, इसी कारण यहाँ से आते हैं और आगे की तरफ लाहौल की तरफ वो निकलते हैं, फिर नीचे आएंगे उस प्रकार से। तो इनका शेड्यूल कुछ इस प्रकार से रहता है। और भेड़ें देखते बहुत ज़्यादा है, और इस टाइम में रुकी हुई है, बिल्कुल रेस्ट कर रही है। कुछ क्षणों बाद निकलेंगे यहाँ से आगे की तरफ हुई है। तो ये वही फौजी की दुनिया और भेड़ पालक की दुनिया बहुत ही सिमिलर है, क्योंकि इनको भी बहुत ही दूर दराज इलाकों में घर से दूर रहना पड़ता है, और भेड़ पालकों को भी दूर रहना पड़ता है। तो ये है सामने का व्यू, और ये है हमारी बहुत ही सुंदर भेड़ें। तो यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा मनाली दिख रहा है, मनाली शहर तक दिख रहा है यहाँ से भाई। अब इस कैमरे से पता नहीं दिख नहीं रहा कि, पर मेरे को तो दिख रहा। तो ये हम पहुंच चुके टॉप में, अभी भी हम थोड़ा आगे जाना है। पर ये जो इलाका है भाई क्या ही मज़ेदार है, ऐसा लग रहा था यहाँ पर सो जाऊं। और पर क्या बोले, तो ये है व्यू भाई, बहुत ही सुंदर व्यू है यहाँ से कसम से। तो इतनी गोरी पैर है मेरी, देख सकते हैं यार, पसीने से थोड़ी गंदी भी दिख रही है, क्योंकि जुराबों के अंदर, जूतों के अंदर पानी घुस गया था, क्योंकि जो घास में बहुत ज़्यादा ओस है। तो ये है सामने का व्यू जो हम नीचे से दिखा रहा था मैंने स्टार्टिंग की वीडियो में। तो अभी हम उसके जस्ट सामने पहुंच चुके हैं। जाना हमने थोड़ी अभी और आगे है, पर ऊपर तो पता नहीं पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच, क्योंकि बादल भी वहां पर आ रहे हैं, तो मौसम ना खराब हो जाए, बस इसी चीज़ की डर है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं हरीपुर और मंसारी, बहुत सारे गांव दिख रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा टॉप है क्योंकि ये, तो यहाँ पर ये सफ़ेद फूल बहुत ज़्यादा थे, पूरा का पूरा पहाड़ ही फूलों से लदा हुआ देख सकते हैं। पूरा जो ये पहाड़ है पूरा सफ़ेद हो चुका है फूलों से। तो आजकल गर्मियों का टाइम है, जिस कारण यहाँ पर बहुत प्रकार के फूल रंग बिरंगे, मेरे को तो भाई सैकड़ों फूल मिल चुके हैं नीचे से ऊपर तक, जब तक मैं आ रहा था। तो ये पूरा पहाड़ी देश में पूरा सफ़ेद हो चुका है, जैसे ओले पड़े हो। तो पर ये फूल है, बहुत ही सुंदर फूल है। तो ये है यहाँ का व्यू। तो यहाँ से लगेगा थोड़ा, लगभग 1 घंटे का रास्ता था, पर मौसम दे सकते हैं भाई ख़राब हो गया, जिस कारण मैं अपने अपने बेड तक को मान गया, क्योंकि मौसम ऊपर ख़राब हो रहा है। तो मैं अगर जब ऊपर जाऊँगा तो कहीं मौसम ख़राब हो गया तो हो तो होगा, क्योंकि उसके बाद हो जाता है, तो इसलिए मैं जाता नहीं ऊपर, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। पर जो ये है भाई, ये जो गुलदस्ता है यहाँ से हमने उठा लिया है, क्योंकि बहुत ही रहता है, क्योंकि ये साल 1.5 साल तक ऐसा ही हरा रहता है। तो हम बहुत ही सुंदर है, ये सजावट के काम के लिए आता है, देख सकते हैं एक ही टहनी का बना हुआ होता है। तो इसको हम घर में दीवार पे सजाएंगे। तो अभी अपने देख सकते हैं गर्जाहट सुनी होगी। तो ये है सामने हमारा जो कॉटेज है छोटा सा, यहाँ पर भाई बारिश लगने ही वाली थी, हम बस लगभग पहुँच चुके हैं। तो यहाँ पर जाएंगे हम, और आज थोड़ी देर रुकेंगे, ऐसा नहीं कि स्टे करेंगे, थोड़ी देर रुकेंगे तो भाई उसके बाद निकलेंगे। तो हम निकल चुके हैं अब भाई, क्योंकि बारिश लगने ही वाली थी। तो मैंने स्टार्ट कर दिया भाई काम, वो है लिंगड़ी उठाने का। तो लिंगड़ी की यहाँ पर भरमार है, जहाँ नज़र फैलाओ वही लिंगड़ी यहाँ पड़ी हुई है। तो भाई ये तो स्वर्ग है लिंगड़ियों के लिए।
तो अभी मैं अपनी बोरी को जल्दी जल्दी भरता हूँ क्योंकि मौसम भी ख़राब हो रहा है, बारिश की बूंदें मेरे ऊपर गिर रही हैं, कहीं ज़्यादा तेज़ ना हो जाए। तो ये है लिंगड़ियाँ, पर लिंगड़ियों के साथ एक पंगा रहता है क्योंकि जो हाण होती है, जो बिच्छू बुट्टी होती है, वो साथ में ही होती है। तो थोड़ा भाई ढंग से वो निकालें। तो ये है लिंगड़ी का भंडार भाई, क्या ही बात है। और मेरे को तो आनंद आ गया क्योंकि अब अचार बनेगा, सब्जी बनेगी, तो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है भाई, बहुत ही मज़ा आता है, खासकर अचार बहुत ही अच्छा बनता है। तो ये है बनाने की विधि। जो बाहर के बाल है इनको उतार दीजिए, साफ कर दीजिए। उसके बाद आप गर्म पानी में उबालिए या फिर उसको बिल्कुल तरह से उबाल उसका सूखने रखिए, थोड़ी देर, ज़्यादा सूखने ही नहीं चाहिए, उसका अचार डाल सकते हैं। बड़े होकर कुछ इस प्रकार का पौधा बनता है ये। तो अब ये बस फूलने की तैयारी में ही है, 2-4 धूप लग गई तो ये फूल जाएगा पूरी तरह से। तो जब तक ये मुड़ा हुआ है तब तक बहुत ही अच्छा रहता है ये। तो मैंने इकट्ठा करना शुरू हो चुका है और मैंने अपनी बोरी भरना शुरू कर दिया है। तो ये देख सकते हैं भाई, हाथों में भाई मेरे लिंगड़ी का खजाना है। तो अभी मेरे साथ जो है वो भी उठा रहे हैं भाई, सबको लगी पड़ी है पर ये खत्म ही नहीं हो रही। तो ये है प्रकृति की बहुत ही सुंदर देन। तो इसकी हमारे को रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि प्रकृति है हमारे को ऐसे चीज़ें देती है। तो मैंने ज़्यादा वीडियोस की बनाई नहीं क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो चुकी थी और कैमरा निकालना बहुत ही गलत बात है क्योंकि बारिश की बूंद अगर कैमरे पे गिर गई तो मेरा कैमरा ख़त्म। तो बोरी लगभग मैंने भर ही दी है और अभी मैंने पैक कर दी है। अब चलते हैं आगे की तरफ को। अभी जाना है हमारे को करजा, वहाँ पर रुकेंगे, उसके बाद चाय पानी पिएंगे, उसके बाद निकलेंगे, घर की तरफ को भी निकलना है। तो जैसे ही हम नीचे पहुँचे तो धुंध आ चुकी है। तो जून का महीना है तो धुंध भी आ चुकी है भाई। तो ये है वेदर लियो जो कि हमारे साथ डटा रहा इतने दिन नहीं, 2 दिन। तो जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ईमानदारी की मिसाल है ये। तो अभी मैं रुका क्योंकि यहाँ पर वीर भगवान जी जो जाते समय हमारे को देवता मिले थे वही हमारे को मिले। इनके लिए बहुत ही रिस्पेक्ट है, बहुत ही इज्जत है, धन्यवाद जो कि इस प्रकृति के तोहफे से नवाजा। तो ये थी वीडियो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय बिजली महादेव।